और क्या क्या याद रह गया तुमको? हाँ, ये भी याद रह गया होगा कैसे मून कटी थी उसी बेड पर। क्या बोले जा रहे हो यार आप? क्या बोल रही हूँ? सही तो बोल रही हूँ। बताओ कैसे मून कटी थी? ऐसे मून कटी थी? नहीं करती थी ऐसे यार। ऐसे करती थी ना? हाँ, बड़ा मजा आया होगा तुमको तो ये सुन के। हाँ, नहीं करते थे ये सब यार। हाँ, आज से मैं भी यही करती हूँ। क्या बोले जा रहे हो? अरे नहीं करती थी, वो करती थी। I got broads in Atlanta, just to throw me in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the bank. Legacy.